हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनुराग पीहू ब्लॉग ऑफिशियल में आप लोग का स्वागत है। आप लोग अगर नए मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। और मैं आज लेकर आई हूँ ये घरेलू नुस्खा जो कि सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद दवा में ये काम आती है। तो आइए देखिए कैसे बनाते हैं। तो इसको थोड़ा सा घी डालेंगे कढ़ाई में, उसके बाद से गरम करेंगे इसको। फिर इसमें किशमिश डालेंगे और धीमी गैस करके इसको धीमे धीमे भूनेंगे। इसको धीमे धीमे भूनेंगे और याद रहे कि धीमे गैस करके धीरे धीरे इसको भूने, नहीं तो जल जाएगी जल्दी से और अच्छी नहीं लगेगी। और ऐसे धीमे गैस करके भूनने से अच्छी तरह से फूल जाती है और अच्छी तरह से इसमें घी चली जाती है। जो छोटे बच्चे भी खा लेते हैं इसको अच्छी तरह से। देखिए इसको धीमे धीमे भून रहे हैं, फूल रहा है धीमे धीमे। इसको धीमे धीमे भून करके उसके बाद से इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में। फिर उसके बाद से इसको भून करके फिर इसमें हम भूनेंगे छोहड़ा। देखिए फूल का रेडी हो गया, जो कि दोस्तों ये बहुत खांसी में बहुत फ़ायदेमंद दवा है। इससे जल्दी खांसी आराम मिलती है इससे। देखिए इसको अब निकाल लेंगे हम प्लेट में। उसके बाद से ये छोहड़ा डालेंगे जो कि मैं पहले से भून कर रखी थी इसको। तो थोड़ा सा मैं गरम कर ले रही हूँ। वैसे ही ये भी भूनता है धीरे धीरे दोस्तों, ताकि ये भी फूल जाए। और आप चाहे तो दोनों में नमक डाल सकते हैं तो और टेस्टी लगेगी और अच्छा लगेगी, ताकि गले के लिए सही रहता है ये। अगर रात में दोस्तों आप लोग को खांसी बहुत तेज आए तो ये दो छोहड़ा और किशमिश दो चार ठो खा लेने से बहुत राहत मिलती है। तो आप लोग भी एक बार इसको ट्राई करके देखें, घरेलू नुस्खा अपना करके देखें। देखिए ये हो गया गरम, दोनों रेडी हो गया। और मैं दोनों को ठंडा करके एक डब्बा में रख दूँगी और रोज़ इसमें से दो खाऊंगी। उसके बाद से ये गले के लिए बहुत सही रहता है और खांसी भी नहीं होती है जल्दी। तो बाय बाय दोस्तों, आप लोग भी बना कर एक बार ट्राई कीजिए।